हमारे पास ये नेक बैंड ब्लूटूथ है। ये देखिए, किसी भी तरह का ब्लूटूथ हो सकता है नेक बैंड में, बनावट अलग अलग रहती है, कंपनी अलग अलग रहती है। दोस्तों देखिए, ये वाला जो हमारा ब्लूटूथ है ये, तो ये वाला काम नहीं कर रहा। जैसे हम चार्ज लगाते हैं कान में तो किर किर की आवाज़ आती है, बंद हो जाती है, कभी छूने पर किर किर आती है। तो चलिए इसको बनाते हैं, कैसे बनेगा, क्या क्या इसमें चेक करना होता है। चलिए दोस्तों, तो हम आपको सिखाते हैं इसमें। अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा दीजिएगा। दोस्तों अगर आप रिपेयरिंग सीखना चाहते हैं तो रिपेयरिंग से रिलेटेड हम वीडियो इसमें लाते रहते हैं। देखिए दोस्तों, तो हमने इसको खोल दिया है, तो आप देख सकते हैं ये रही इसकी प्लेट। तो ये है इसका वायर जो गया हुआ है, तो इसी में प्रॉब्लम है। तो इसमें हमें कैसे उसका फोल्ड पकड़ना है, कैसे फोल्ड मिलेगा। तो दोस्तों इसको देखिए, पहले तो या तो इसको कट करेंगे, ठीक है, या तो इसको हम दूसरा लगा देंगे तो चलेगा। तो चलिए हम इसको थोड़ा सा प्रयास करते हैं, पहले यहाँ से खींच करके इसके वायर चेक करने के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, यहाँ से पहले चेक कर लेंगे वायर। यहाँ देखिए सारे वायर, जो दो वायर हैं ये दोनों वायर सही दिख रहे हैं प्रॉपर तरीके से, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए इसको हम यहाँ से खींचते हैं, क्योंकि ये प्लास्टिक है सिकुड़ने वाली, तो ये इसमें खिंचाव हो जाएगा, तो मालूम अगर कोई कहीं ख़राब होगा तो मालूम पड़ जाएगा। तो गाइस देखिए, यहाँ पर ये वायर हमें डैमेज समझ में आ रहा है। ये देखिए डैमेज समझ नहीं आ रहा, पूरा डैमेज है ये देखिए, ये यहाँ पर ये देखिए, इस तरह से जब डैमेज हो जाता है तो मालूम नहीं पड़ता। जब ऊपर से हम पकड़ते हैं इस वायर को, जैसे पकड़ते हैं ऐसे से हिलाते हैं, तो ये आपस में जब टच हो जाता है तो आवाज़ किरकिराने लगती है, आवाज़ आती है, बंद हो जाती है। देखिए यहाँ से ये इसका जो सपोर्टर जो होता है कपड़े का, धागे का, वो सिर्फ इसमें पकड़ा हुआ है। और इसके जो वायर हैं देखिए, छोटे छोटे वायर देखिए किस तरह से ये टूट चुके हैं। ये देखिए ये वायर इस तरह से टूट जाते हैं। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें इतना हमें कट कर देते हैं, कट करके इतना करके कट करके इसको जोड़ते हैं। तो चलिए पहले इसको हम कट करते हैं। बहुत ही जल्दी हमें फोल्ड पकड़ में मिल गया है। देखिए ये देखिए, इस तरह से इसको अगर खींचेंगे तो ये देखिए किस तरह से खींच गया है। ये देखिए इसका जो धागा मजबूती के लिए लगा रहता है सिर्फ वही बचा हुआ है, और इसका जो पार्ट है देखिए किस तरह से खींच गया है। ये देखिए यहाँ पर आपको दिखाते हैं, ये देखिए ये इस तरह से। तो अब हमें इसमें वायर निकालना है। वायर निकालने के चलिए मशीन चालू करते हैं हम। तो दोस्तों इसका हम वायर निकालने के लिए देखिए जलाना पड़ता है, लेकिन इसको हम जलाएंगे नहीं। देखिए हमारे पास जो आयरन मशीन है, इसी की मदद से देखिए हमें यहाँ पर इसको ऐसे करके जैसे हम छुआ देंगे, जैसे इसका प्लास्टिक जल जाएगा, और आसानी से इसको हम इस तरह से निकाल सकते हैं। देखिए हमने इतना पार्ट निकाल दिया है। अब ये देखिए कितना अच्छे वायर हैं ये, बाकी अंदर से अभी ये आराम से चलेगा, बहुत ही बढ़िया। अब इनको हम दोनों को कर लेते हैं सोल्डिंग। सोल्डिंग कैसे करना है, पहले तो हमें पेस्ट लगा करके इस तरह से पेस्ट लगाना है, और पेस्ट में इसमें डुबो करके इस तरह से कर देंगे जिससे कि वायर इसका जलेगा और निकलेगा। तो चलिए इसको आपको दिखा रहे हैं, आपको किस तरह से होगा ये। इसको दोस्तों इस तरह से करके ऐसे रगड़ देंगे, थोड़ा सा हल्का सा पेस्ट लगा करके, तो ये जो इसका प्लास्टिक रहता है, जो लेयर रहता है वो निकल जाता है, और इसके जो तार होते हैं वायर वो सिर्फ बचेंगे, जिसमें ये अच्छी तरीके से रंगा इसमें लग जाएगा और ये वर्क कंप्लीट हो जाएगा। देखिए इस तरह से सोल्डिंग कर देना है। देखिए थोड़ा सा क्लियर कम आ रहा है। तो चलिए दोस्तों अब हम सोल्डिंग कर देते हैं इसमें। यहाँ से इसको देखिए सोल्डिंग ऐसी तरह से, पहले इसको निकालेंगे। और आसानी से इसमें हम एक एक वायर करके सोल्डिंग कर देंगे। ये देखिए एक दूसरे में टच होना नहीं चाहिए, और कोई भी वायर कहीं भी जोड़ देते हैं साउंड का तो इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। इस तरह से हमें जोड़ देना है। चलिए तो इसको करते हैं फिट हम।
और हमारा ब्लूटूथ इसी तरह से बन जाकर के रेडी हो जाएगा। इसी तरह आप बना सकते हैं घर पर ही। इस तरह से इसको हमें बैठाल देना है प्लेट को। अब यहाँ से हम इसमें गांठ लगा देंगे जिससे कि इसको बाहर का खिंचाव ना हो। यहाँ से इस तरह से गांठ लगा देंगे। अब इसका जो कैप है उसको हम लगा देते हैं। अभी यहाँ से खिंचाव भी नहीं होगा। देखिए जगह बच गई है लेकिन खिंचाव नहीं होगा क्योंकि इसके पहले ये लगा हुआ था। देखिए इसको हमने नहीं लगाया है। अब ये प्रॉपर हो गया है और ज़्यादा वायर भी छोटा नहीं हुआ है, इतना बराबर कान में लग जाएगा। दोस्तों तो हमारा वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा।